दोस्तों हम लोग सारा देखिए बेस प्लेट का स्क्रू भी खुल बेस प्लेट को ओपन करते हैं, ठीक है ना। तो इसका हालत देखना पड़ेगा। का दोस्तों 1500 में गाड़ी ट्रांस करना है हम लोग को, फिर चलना चाहिए। गाड़ी भी बहुत पुराना है, फास्ट मॉडल इसमें ना, चेजिस फिर दूसरा मॉडल बोला हो गया, सेकेंड मॉडल का, ठीक है ना। तो भाई बेस प्लेट निकाल दिया, अब हो गया ये तो चलेगा। चलो धीरे धीरे खुलते हम। टाइमिंग चेन स्लिप बदल देंगे दोस्त, टाइमिंग चेन, ठीक है ना, टाइमिंग चेन। तो फटाफट से हम लोग इसको खोलते, थोड़ा नॉक प्लस का मदद लेना पड़ेगा हम लोग को। तो दोस्तों ये रोलर बिल्कुल खत्म हो गया, ये रोलर बदलना है, टाइमिंग चेन भी बदलना है, और बाद बाकी सब सही लग रहा है। आप देखते हैं इसमें ऑयल उठता कि नहीं, शायद टाइमिंग भी अल्टर था ना, किया था हम लोग देने की फटाफट से खुल गए। सब टाइमिंग भी अल्टर था, कहीं पिकअप में प्रॉब्लम हो रहा था। और इसका हालत देखिए, इसमें गंदा देखिए। तो ऐसा हमको डायलॉग का हिसाब से मानना पड़ेगा, करीब 50 किलो तो इसमें गंदा आ गया दोस्त, करीब 300-400 ग्राम हो गया इसमें, भारी बहुत है। इधर का काम हो गया, अब हम लोग खुलते इसको, ठीक है ना। तो निकल जा भाई। ओहो साइलेंसर में अच्छा किया है भाई, इसको भी करते लूज कर लेते। तो दोस्तों इसको निकालते हम लोग, निकल जा भाई। ये हो गया हेड का हालत देखे, प्लग जल्दी खराब हो जाता है। इसमें दोनों भाल्व लगाएंगे, आप लोग दोनों भाल्व लगाएंगे, और पिन तो लगना है, ठीक है ना। और इधर हम अभी निकाल लीजिए इसका भाई। देखिए गंदा कितना, चलो भाई आजा आजा आजा। तो इधर एक गैसकिट आ गया, चलो गया। ये हो गया सिलेंडर, इसको तो हम लोग को काटिंग करना पड़ेगा, काटिंग हो भी जाएगा। पिन पे फिसला भाई, लॉक खुलना में इसका पिस्टन का। तो दोस्तों एसएस का पिस्टन लगवा, इसमें पिस्टन सीज हो गया, ठीक है ना। और ये रंग फिलहाल तो देखते चलेगा, बड़ा वाला चाहिए था शायद। चलो भाई निकल जाओ, वो लॉक गया। इधर से ठुको ना, उधर से पिन ठुको, जाओ। तो दोस्तों दो किधर गया, किधर गया? तो दोस्तों उधर गया था ये लॉक, पिन को निकाल कर दूसरा चीज से ठुक के निकालो, शायद जाम हो गया। ये तो अच्छा है भाई, खराब करना है क्या? ठुक के निकालो। शायद दोस्तों बिना मोबाइल का जो चला था, पिन में थोड़ा सा इसका सजा जाम हो गया। उधर वाला लॉक खुले, इधर से ठुकेंगे, उधर वाला लॉक खुले जल्दी। तो दोस्तों देखा इधर ना, तो दोस्तों देखिए इसका हालत। तो दोस्तों गजल पिन नहीं खुलता है, सीज हो गया शायद। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि सिलेंडर दो हथौड़ा दो, हथौड़ा दो। थोड़ा सपोर्ट दो इधर से, कनेक्टिंग में सपोर्ट दो, हैंडल लो इधर से सपोर्ट दो। तो दोस्तों बिना मोबाइल का साथ चला था, पिस्टन भी सीज हो गया, और जो पिस्टन का पिन है गजल पिन सीज हो गया, ठीक है ना। तो मारो ठुको, लॉक निकाल गया ना। तो दोस्तों थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो हम लोग निकाल लेते इसको। तो अभी उल्टा आ गया, इधर से थोड़ा सा ठीक है ना। पुराना घर ना, तो खुलने के बाद बहुत सारा प्रॉब्लम निकल जाता है। तो हम लोग को थोड़ा सा पिन निकालने में दिक्कत होगा। अगर नहीं निकाल पाएंगे तो हम लोग को इंजन खोलना पड़ेगा दोस्त, तो फिर हम लोग फंस जाएंगे। एक तो 1500 में गाड़ी ट्रांस बनाना है, फिर इंजन खोलेंगे तो नहीं होगा दोस्त। तो इसको तो खुलेंगे हम लोग, कैसे भी करेंगे, काट कुट के निकालेंगे। तो हम लोग थोड़ा अच्छा से बगा दोस्तों, फिर से हम लोग को इधर आना पड़ा, दिक्कत हो रहा है। अच्छा से बगा लो, ध्यान हो जाएगा ना।
आधा निकल गया, आधा बाकी है, तो दिक्कत भी हो रहा है। तो दोस्तों बहुत दिक्कत हो रहा है। हो गया रे दोस्त। तो दोस्त देखिए निकल गया। पिन को दो इधर देखा तो दोस्तों यहाँ पे घाट देखा देता ना, देखो। हाँ तो दोस्तों थोड़ा जूम करके दिखाओ। देखिए इतना यहाँ पे सीज हो गया, गड्ढा बन गया। तो कैसा को लगा सीज हो गया था बिना मोबाइल का कारण। यहाँ पे पिस्टन भी सीज हो गया था। अभी कितना नंबर का ये देखना होगा हम लोग को। बहुत ही दिक्कत हुआ दोस्त। अब उधर जाके दोस्तों मैं तो फिर घबरा गया। हमसे जब 50-75 का होगा। यहीं पे लिखा हुआ है श्याम का रिंग है टॉप 1, ठीक है ना, टॉप 1 श्याम का STD मतलब दोस्तों स्टैंडर्ड है। अभी इसमें लगेगा 25 का पिस्टन। तो हमसे जैसा 50 या 75 का होगा, 100 नंबर लगा देंगे। यही तरीका से हम खुले। तो दोस्त आप देखते स्टैंडर्ड लगा है, तो 25 का पिस्टन हम लोग लगा देंगे, ठीक है ना। स्टैंडर्ड है दोस्तों। और हेड का भी काम होगा, टाइमिंग चेंज होगा, वो लोग का रोलर भी लगेगा, ठीक है ना। इधर हम लोग खुल दे बिल्कुल देखा देता ना दोस्त। ये सब साफ कर लेते। तो दोस्त फिटिंग होगा काल, ठीक है ना। आज नहीं होगा, काल हो पाएगा। अभी टाइम नहीं है लेग में जाने का आने का, ठीक है ना। रात भी हो जाएगा अभी थोड़ा देर में। तो आज नहीं होगा, गाड़ी का काम होगा काल। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। ये खुलने का वीडियो, फिटिंग का वीडियो भी आ जाएगा एकदम पक्का। चलो ये सब उठा लो भाई। ये होगा हेड का काम होगा, दोनों भाल्व लगाएंगे, गैसकेट लगाएंगे। और ये गाड़ी को 1500 में टैंक करना है दोस्त। इतना सस्ता में नामुमकिन है, मगर करना पड़ेगा। तो दोस्त चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों के बाद जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों हम लोग फटाफट से भी साइड कर लेते हैं, भाल्व खोल लेते हैं। और जब फिटिंग करेंगे तब एक वीडियो बना देंगे, ठीक है ना दोस्त। और वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्तों। इसका हेड का काम कंप्लीट हो गया और ब्लॉक भी बोरिंग हो गया, ठीक है ना, मतलब सिलेंडर बोरिंग हो गया। तो स्टैंडर्ड था, तो 25 का पिस्टन लेवल है ओरिजिनल SS का GM5 का। तो जैसा काटिंग किया तो बोला ये बोलो 25 का नहीं चलेगा, अच्छा नहीं होगा, 50 कर दो। ठीक है 50 कर दो, फिर 50 कर ले, ठीक है ना। ये होगा कुछ पार्ट्स, इसको साइड करके बाद में हम लोग उठा लेंगे। पुलिस या फिल्टर, ये हो गया लुकिंग गिलास रखते, देखिए ये हो गया पिस्टन 50 का, ठीक है ना। यहाँ पे 50 लिखा है, 50 का पिस्टन ओरिजिनल GN5 का होगा साइड। तो यहाँ पे दोस्तों हेड का काम हम लोग का कंप्लीट, हम लोग गैरेज में ही किया, खुद किया, ठीक है ना। हेड का काम और भाल्व भी लोकल लगा दे, कम दाम वाला। काय दोस्ती गरीब क्या बताएंगे, 1500 में ट्रांस करना है, ठीक है ना। गाड़ी का हालत देखा, मार्केट कुछ भी नहीं है, ऐसा 1500 में गाड़ी ट्रांस करना है। तो यही करना पड़ेगा। फिर टाइमिंग चेन भी डालना पड़ेगा, रोलर भी डालना पड़ेगा, डालेंगे कोई बात नहीं। तो इधर कुछ पार्ट्स है, चेन की है या ब्रेक के भी लोग गया, सुपर स्प्लेंडर है, सबका कुछ पार्ट्स है। चैंपियन का पलंग देखे और इसमें पार्ट्स लगे। सॉकर का ऑयल हम वीडियो का चलाते हैं शुरू से। केस्टल हो गया, हुंडा हो गया, वीडियो हो गया, इसमें ऑयल है, इंजन ऑयल, ठीक है ना। सब जेन्युइन पार्ट्स हो गया दोस्त। और इधर पार्ट भी मेरा घट गया, लिए पार्ट्स लाए, ठीक है ना। यहाँ पे पार्ट्स देखें। तो दोस्तों सिलेंडर किधर गया भाई, ये हो गया सिलेंडर। अरे हो गया पिस्टन। ये पिस्टन हम लोग डालेंगे हीरो कंपनी का। और 50 का बोरिंग के, ठीक है ना, ये पिस्टन। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। कई चैनल में पार्ट का 1-2 वीडियो आएगा, काफ़ी प्रॉब्लम हो सकता तो वीडियो नहीं बना पाएंगे, ठीक है ना। नहीं तो 1-2 आएगा, पक्का 1-2 आता है, काफ़ी गलती से मिस्टेक हो सकता है। फिर जब टाइम मिलता 2-3-4 अपलोड कर देते, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों यही पिस्टन हीरो कंपनी का ओरिजिनल पिस्टन है। गोइस का बोलो के 25 का काटिंग किया था, बोलता है यहाँ पे इसका से सही नहीं होगा, 50 का था, 50 करने से सही होगा, इसलिए 50 ही कर दिया, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों जरूर शेयर कीजिएगा। ये हो गया फास्ट मॉडल स्प्लेंडर, ठीक है ना। इसमें चेंजेस दूसरा गाड़ी का बहुत खटिया गाड़ी था। तो दोस्तों लिकिस का पुल भी था, वो देखेंगे थोड़ा बहुत, जितना होगा काट देंगे। 1500 में हम लोग को गाड़ी करना है ट्रांस। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और ये सब पार्ट्स पहले हम लोग उठा लेते हैं, ठीक है ना। तो फटाफट से बाहर में भी काम है, थोड़ा बहुत इधर कर रहा है। तो फटाफट से हम लोग पार्ट्स उठा लेते हैं, फिर इसका पैकिंग वैकिंग अच्छे से रिसीवन से फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। तो करीब 1 घंटा बाद हम लोग हाथ लगाएंगे इसमें।
তো বন্ধুরা এই যে গাড়িটা খুলছিলাম আমরা হিরো হন্ডার ফার্স্ট মডেলের হিরো হন্ডা, ঠিক আছে। এটা আমরা এখন নতুন পিস্টন লাগাবো। পিস্টন মানে পিস্টনের সাথে রিংও থাকবে অবশ্যই, রিং পিস্টন ধরেন, যাই হোক রিং পিস্টন ইয়া পিস্টন যেটা বলেন। তো নতুন রিং পিস্টন লাগাবো, হাফ ইঞ্জিনের কাজ হচ্ছে এবং 1500 টাকার ভিতরে গাড়িটা একদম ট্রান্স বানাইতে হবে, ঠিক আছে। 1500 টাকার মধ্যে কমপ্লিট করতে হবে যেভাবেই হোক। তো টাইমিং চেন লাগাবো আমরা, ভাল্ব তো হয়ে গেছে কাজ, হেডের কাজ হয়েছে। এখন অরিজিনাল পিস্টন আমরা 50 সাইজের লাগাবো। 25 লাগানোর কথা ছিল, কিন্তু বোরিং যখন করলো তখন বললো যে 25 ভালো হবে না, 50 দাও, একটু দাগ বোঝা যায়, গয়েজের বলক তো। তো 50-এর পিস্টন আমরা লাগবো। পিস্টনটা খুলতেছে এখনও, ঠিক আছে। বোরিং করছে অন্য পিস্টন দিয়ে, আমি 25-এর নিয়ে গেছিলাম প্রথমে লেদে, কিন্তু কাজ হয় নাই। তো যাই হোক 10 মিনিটের মধ্যে গাড়িটা আমরা স্টার্ট করবো। 10 মিনিটের মধ্যে গাড়িটা আনছিল, স্টার্ট করছিলাম, ধোঁয়া মারে খুব, আর পিক আপ কম হয়। কিন্তু ধোঁয়া মারবে হয়তো 1-2 দিন, সাইলেন্সারে যে ময়লাগুলো আছে ওইগুলাই বাইর হয়ে যাবে, তারপর ঠিক হয়ে যাবে। তো খুলো, পিস্টনটা খুলতেছে। আমি রিং পিস্টন ফটাফট রিংগুলা সেটিং করে বসে, হার্ডলি 10 মিনিট লাগবে স্টার্ট করবো, ঠিক আছে। এবং আমি এই দিকে দেখাচ্ছি, এই যে দেখেন এইদিকে, এই যে টাইমিং চেন নতুন ফাইসে গেছে, ঠিক আছে। এখানে রোলার ফাসবে ব্লকের, হাফ ইঞ্জিনের কাজ, এই ওয়াল সেল লাগবে, ঠিক আছে। 1500 টাকার মধ্যে গাড়ি আমাদের ওকে বানাইতে হবে। ক্লাস প্লেট লাগবে না, খালি হাফ ইঞ্জিনের কাজ, 1500 টাকায় রেডি, ঠিক আছে। কেন আগে থেকে আমি কাজ করি গাড়িটা এর জন্য, নাহলে 1500 টাকায় নামুমকিন। 1500 টাকার পার্টস লাগে দেবে, আবার কিছু কিছু লোকাল পার্টস ঢুকাইতে হবে, এই যে রোলারটা কম দামে ঢুকাইতে হবে, নাহলে হবে না, টাকা হচ্ছে না 1500 টাকায়। তো বন্ধুরা যাই হোক পালাকো মনে হয় লাগাইতে হবে। তো বন্ধুরা চ্যানেলে যদি নতুন হয়ে থাকেন চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করবেন আর বন্ধুদের কাছে শেয়ার করবেন, কেন এই চ্যানেলে আমি পার ডে 1-2টা ভিডিও দিই প্রত্যেক দিন, ঠিক আছে। আর কোন পার্টসের কত দাম এবং কত আমাদের ফিটিং চার্জ মানে লেবারের চার্জ মজুরি টোটাল আমি বলে দিই, ঠিক আছে। অনেক লোক ভয় পেয়ে যায় কত টাকা খরচ হবে। তো এসএস গাড়ির পিস্টন, এটা GN5 মানে এসএসের পিস্টনটা বন্ধুরা একটু বড় হয়, ঠিক আছে। খুলো ফটোট খুলো। তো বন্ধুরা ক্যামেরাটা এখন আমার কাছে আছে, এই যে রিং এটার মধ্যে। তো ফটাফট আমি রিংটা ফিটিং করে দিচ্ছি, ঠিক আছে। তো বন্ধুরা আবার বলছি, চ্যানেলে যদি নতুন হয়ে থাকেন চ্যানেলটাকে অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করবেন, বন্ধুদের কাছে শেয়ার করবেন। তাহলে বন্ধুরা আমি ফটোফট এটাকে সেটিং করে দিচ্ছি। এই যে অরিজিনাল পিস্টন, ঠিক আছে, এই যে টিক মার্কা দেওয়া আছে 50-এর GN5 মানে এসএস গাড়ি, একটু লম্বা টাইপের হয়, ঠিক আছে। তো ফটোটা আমরা সেটিং করছি, ঠিক আছে। তো বন্ধুরা আমি রিংটা ফাঁসালাম, একটুও গ্যাপ নাই, ঠিক আছে, খালি রিংটা যায়, ঠিক আছে, গ্যাপিং নাই, খুবই ভালো বোরিং করছে, দেখেন একটুও গ্যাপিং নাই। তাহলে কী হবে, এই গাড়ি ধোঁয়া মারবে না এবং মোবাইলও খাবে না, একদম 90% বোরিংয়ের উপরে সব বর্তমানে। কীরকম পিস্টন আপনি অরিজিনাল দেবেন আর বোরিং অরিজিনাল, গাড়ি চলবে একদম 100% চলবে গাড়ি। অ্যাকচুয়ালি আমি 100% বলি না বন্ধুরা, 90% বলি। 90% বললাম মানে 100%। তো আমরা এখন তাড়াতাড়ি এটাকে ফিটিং করে দিচ্ছি। তো বন্ধুরা রিং পিস্টন কিন্তু আমি ফিটিং করে দিচ্ছি এখানে, ঠিক আছে। এই যে দেখেন IN মানে উপরে থাকবে, GN5 ওটা নিচে থাকবে। GN5 মানে বন্ধুরা এসএস গাড়ি, ঠিক আছে। এই দেখেন কম প্রেশার রিং দিয়ে দিছি আমি IN মানে কার্বেটার, ঠিক আছে। আর উল্টা সাইডে এই যে টপ 2, ঠিক আছে। আর মোবাইল রিং এই যে একটা এই সাইডে, ঠিক আছে। তো এইভাবে আমরা এখন একটু মোবাইল দিয়ে আর ফিটিং করে দিচ্ছি, আমি এইভাবেই লাগাই সব গাড়ি। আর মেন হলো বন্ধুরা বোরিং ভালো থাকলেই সব ঠিক হবে। এই যে বোরিংটা খুব সুন্দর করছে, মোবাইলে দেওয়া আছে। তো আমরা ফটোফট এখানে ব্লক প্যাকিং লাগাই আঠা দিয়ে, ঠিক আছে, রেসি বান্ধে আমরা ফিটিং করে দিচ্ছি বন্ধুরা। তো হেডেরও কাজ রেডি হয়ে যাচ্ছে এদিকে আমাদের। তো বন্ধুরা হার্ডলি 10 মিনিটের মধ্যে গাড়িটা স্টার্ট করব, ঠিক আছে। তো বন্ধুরা ভিডিওটা ফুল দেখেন। তো আমরা এখন ব্লক প্যাকিং লাগাই দিচ্ছি, ঠিক আছে। थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, रिंग पिस्टन सब सेटिंग हो गया, ठीक है ना। हेड का काम भी कंप्लीट हो गया दोस्त, टोटल कंप्लीट। मगर एक प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम क्या, ये जो है ना दोस्तों पिस्टन पिन हो गया था सीज, हम लोग ठुक ठाक के निकाले, वीडियो तो शायद देखे हैं, जो भी है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, ठीक है ना। हम लोग ठुक ठाक के खुले, ठीक है ना दोस्तों। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, जो हम लोग खुले थे ठुक ठाक करके। अभी जो गजल पिन है ना पिस्टन का पिन अंदर घुसता नहीं, तो हम लोग सीरीज पेपर का मदद से इसको होल्ड तो बड़ा करते हैं, ठीक है ना। तो दिक्कत हो रहा है, इसलिए अभी रात भी काफ़ी हो गया, बाहर में थोड़ा काम आ गया था, ठीक है ना। अभी क्लियर है, आदमी भी नहीं, हम लोग 2 आदमी हैं। तो दोस्तों तो थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, जो हम लोग ठुक ठाक के खुले थे,
वो गजल पिन हो भाई, मेरा पास अभी गजल पिन या ये पुराना वाला, ठीक है ना। देखिए इसमें गड्ढा हो गया, गड्ढा। तो दोस्तों इसलिए केरंग का रॉड जो है ना काइनेटिक में, इसमें भी सीज हुआ, तो अभी घसना पड़ेगा तभी फंसेगा दोस्त। इधर हम लोग का पिस्टन सब कंप्लीट, ठीक है ना दोस्तों। तो हम लोग की घसते थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, ठीक है ना, वीडियो आते रहेगा। तो रात भी काफी हो गया, तो हम लोग बहुत मुश्किल से गजल पिन फ्री के, बहुत मुश्किल हुआ गजल पिन को सीरीज पेपर से घसे नुक प्लस का मदद से, ठीक है ना। तो ये सब सीरीज पेपर किधर गया, सब खराब सब फेंक दिया क्या। तो दोस्तों नुक प्लस में घुसाया तब ये देखे इतना सारा सीरीज पेपर हम लोग बर्बाद किए, देखे तब जाके फ्री हुआ। फिर भी थोड़ा जाम ही चलेगा, देखिए नुक प्लस का मदद से फ्री हो गया, लग गया। देखिए यहाँ पे ऑयल रिंग तो हम बोलते हैं कार्बोरेटर साइलेंसर, ठीक है ना। ऑयल रिंग शायद यहीं से देखा भी देगा। तो फटाफट से सिलेंडर को फंसाओ, इसमें हम लोग ऑयल भी दे दिया। देखिए बोरिंग बिल्कुल सही है, और 50 का हीरो कंपनी का पिस्टन लगा है, ठीक है ना। फंसाओ अच्छा से। ये हो गया डब्बा GN5 का, ठीक है ना। ये डब्बा हो गया, ओरिजिनल पिस्टन दे। और दोस्तों फिर भी बोलते 1500 में ये गाड़ी हम लोग को टैक्स बनाना है, ठीक है ना। हम शुरू से काम करते बोलते हैं मेरे पास पैसा नहीं। और गाड़ी का हालत तो देखिए दोस्त, तो सीट कवर भी ऐसा है, तो हम लोग बना देते ऐसे ताकि चले। लोकल में आता है ना, दिन में 2 बार आता है मेरा दुकान में, यहीं पे गाड़ी रखता है। फिर मेरा आगे में एक कॉलेज है, वन सब का दारू भट्टी, वहीं पे आता है। चलो बना देते हैं। ये भाल्व लोकल भाल्व लगा दे, 1500 में कंप्लीट करना होगा यार। देखिए टाइमिंग चेन, बोलो का रोलर, ये सब नया लग जाएगा। टाइमिंग चेन फंसा दे तो फटाफट से हम लोग देखिए यहाँ पे पिस्टन है ना, तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं अभी, ठीक है ना। धीरे धीरे कोशिश करो फंसो, धीरे धीरे कोशिश करो। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इधर हेड का काम भी कंप्लीट, ठीक है ना दोस्तों। फिर से बोलते हैं चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों का बात जरूर शेयर कीजिएगा। कितना खर्चा होता है, कितना हम लोग का मोदी टोटल बता देंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों वीडियो फुल देखिए। तो फटाफट से हम लोग सिलेंडर फंसाए थे, 2 आदमी का काम है, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते। फिर हेड गैस्केट भी तैयार है, रेसिवर लगा के रख दे ताकि जल्दी हो जाए। और कितना टाइम लगेगा, 10 मिनट में स्टार्ट कर देंगे, और वीडियो बनाएंगे 5 से 6 मिनट का अंदर, ठीक है ना। तो जितना जल्दी हो सके तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते इसको दोस्त। तो दोस्तों देखिए कंप्रेसर रिंग दोनों सिलेंडर का अंदर चला गया, ठीक है ना। अभी फटाफट से हम लोग इसको फंसाते, चलो फंसाओ, टाइम कहीं लगा तो दोस्त जब हम देते अपना से ताकि जल्दी हो जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा टाइम लग गया, मेरा हाथ में अभी कैमरा है दोस्त। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते। फिर हेड गेस किसमें रेसिवन लगा है, फटाफट से हम लोग फंसा के हेड भी फंसा देते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इधर का देखिए पिस्टन का काम लगभग तैयार है। अभी बोलो का रोलर लगाएंगे, नया वाला लोकल है, ठीक है ना। 1500 में तैयार करना है दोस्त, पलक भी लगाना है, गैस्केट भी लगाना है, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग काम तैयार कर लेते हैं, जल्दी करो जल्दी करो। अभी हेड गैस्केट फंसा था, फटाफट से हम लोग हेड तैयार कर देते हैं, ठीक है ना। हेड में थोड़ा सा रिसीवर लगा देते हैं, थोड़ा सा का पुराना बाइक है ना, ताकि लीकेज प्रॉब्लम ना आए, ठीक है ना दोस्त। तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं इसको। तो दोस्तों पिस्टन फंस गया, अभी हम लोग फटाफट से हेड गैस्केट फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इधर का काम कंप्लीट, हेड में भी रेसिवन लगा दे, फटाफट से हम फिट कर लेते हैं, ठीक है ना इसको। तो दोस्तों हेड फंसा दे, ठीक है ना। बाहर में कोई काम आ गया था इसलिए अकेला था। तो फटाफट से हम लोग चारों स्टेट का वाशर फंसा लेते, ठीक है ना। ये सब 4 वाशर हम फंसा लेते हैं, और फटाफट से हम देखिए यही टॉप कवर का पैकिंग में रिसीव अंदर के फटाफट से टाइट कर लेते, ठीक है ना। इधर मेरा हाथ में अभी कैमरा है, तो फटाफट से इसका काम कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए टाइमिंग मिला दे इधर, ठीक है ना। टाइमिंग मिला दे, टाइमिंग चेन फंसा दे, बोलो का रोलर फंसा दे, कार्बोरेटर का देखे कार्बोरेटर सब सेटिंग हो गया। अब क्या करेंगे, टाई फिट थोड़ा देखेंगे, टाई फिट थोड़ा सा टाइट कर देंगे, थोड़ा सा दोनों हल्का हल्का टाइट कर देंगे, और बिल्कुल हो जाएगा सही, ठीक है ना। और बेस प्लेट वाल सेल भी हम लोग नया डाल दे, कहीं जब बेस प्लेट खुला गया लीकेज नहीं था, हो सकता है बाद में लीकेज प्रॉब्लम आ जाएगा, इसलिए अभी कर दे दोस्त। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे रिसीवर भी डाल दे, फटाफट से हम लोग बेस प्लेट फंसाते हैं, फिर मैग्नेट फंसाते हैं, टाई फिट मिला के गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, ठीक है ना। और दोस्तों वीडियो जरूर शेयर कीजिए, बहुत आदमी घबरा जाता है। तो ये गाड़ी हम लोग ले लिया 1500 में कंटक, पिस्टन, भाल्व, टाइमिंग चेन, ठीक है ना।
और पहले से हम लोग काम करते हैं गाड़ी का, और गाड़ी भी बहुत पुराना है, देखिए सीट का हालत हालत देखिए, ब्रेक भी बहुत कम लगता है। ठीक है, बना देंगे। तो बहुत सामान लोकल है, और पिस्टन डाल दे ओरिजिनल का, टाइमिंग चेंज भी ओरिजिनल है ना, बोलो का रोलर लोकल लगा दे, भाल्व लोकल, भाल्व सिल फिर ओरिजिनल डाल दे, ताकि साल भर चले। ठीक है ना दोस्त। तो फटाफट से हम लोग इसको करते हैं अभी फिटिंग। देखिए इधर हो गया टाइमिंग चेन, ये सब फिटिंग होगा अभी। देखिए तो इधर की टाइमिंग भी बिल्कुल सही है, देखिए टाइमिंग। तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं बेस प्लेट को। ठीक है ना। तो दोस्तों इधर का कंप्लीट काम, ठीक है ना। देखिए टाइमिंग चेन का कवर में पैकिंग लगा के लट्ठा लगा दे, फटाफट से फिटिंग करके इधर डाल रहे मोबाइल, फास्ट सर्विस का मोबाइल। ठीक है ना। का दोस्तों 1500 में कंप्लीट करना है। ठीक है ना। तो मोबाइल सेकेंड हैंड, ठीक है ना, 600-700 किलोमीटर चला भाई, प्लग नया लग जाएगा। अभी कारण चेक करके स्टार्ट करेंगे। तो टाइपिट भी हम मिला दे। तो इधर हम फंसा लेते फटाफट से, भाई फांसो, उधर से टाइट कर देता हूँ 10 नंबर बोल्ट इधर। तो हाँ 1 मिनट नहीं बैठा अभी तक। ठीक है ना। अभी इधर का काम लगभग कंप्लीट। कारण चेक करते हैं, कारण चेक करके हम लोग फिट करते हैं। रात भी काफी हो गया, देखा हाईवे पे गाड़ी चलेगा अभी, हो जाएगा। तो फटाफट से हम लोग इसको चेक कर लेते हैं। तो इधर का काम कंप्लीट, अभी करेंगे हम लोग स्टार्ट। ठीक है ना। मारते किक, मेरा हाथ में है कैमरा। मोबाइल देखो, हाथ देखो। तो दोस्तों मोबाइल उठता है, ठीक है ना, हाथ में आ गया मोबाइल, मोबाइल बिल्कुल उठता है। तो कर देते बंद, स्टार्ट हो गया। मोबाइल भी ट्रैफिक में उठता है, इसका मतलब सही है बिल्कुल। अभी हम लोग फटाफट से साइलेंसर फंसा लेते हैं। ठीक है ना। आवाज बहुत होता है, साइड में फैमिली रहता है, दिक्कत होगा। तो फटाफट से हम लोग साइलेंसर फंसाते हैं। ठीक है ना। साइलेंसर ला फंसा लेते हैं। तो दोस्तों साइलेंसर को फंसा के फिर स्टार्ट करते हैं। ठीक है ना। साइलेंसर लग गया, अभी चाबी तोड़ दो, लगा देते हैं। ठीक है ना। पेट्रोल कम है इसलिए बर्बाद बर्बाद कर रहा है। ठीक है। गाड़ी तो थोड़ा बहुत टिक टिक तो करेगा, बहुत पुराना गाड़ी है यार, वो फिर 1500 में कंप्लीट। तो दोस्तों इसका काम कंप्लीट है। चैनल पे अगर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बंद कर देते इसको। तो दोस्तों क्या बोलेंगे, देखिए हालत देखिए इस गाड़ी का। स्टार्ट हो गया, साउंड भी सही है, थोड़ा सा ट्रैफिक का आवाज आता है, वो कोई बात खराब हो गया, कैम भी सही है। तो फटाफट से हम लोग इस साइड कवर भी लगा लेते हैं। तो दोस्तों इसका काम बिल्कुल कंप्लीट। हम बोले थे आप लोग को अगर टाइम मिलेगा तो वीडियो बना देंगे फिटिंग का, तो फिटिंग का वीडियो कंप्लीट। आदमी नहीं, रात भी काफी हो गया यार। ठीक है, कंप्लीट हो गया ये गाड़ी। तो दोस्तों थोड़ा सा काम है, हम लोग कर लेते हैं। ठीक है ना। तो दोस्तों स्प्लेंडर कंप्लीट, देखिए थोड़ा बहुत पानी भी मार दे, गंदा था तो। और सारा गाड़ी अभी डिलीवरी हो जाएगा, जित लोकली गाड़ी सबको फ़ोन करते ले जाएगा। थोड़ा बहुत काम था या देखिए कितना हो गया, 9-10। तो इधर का काम बिल्कुल कंप्लीट स्प्लेंडर का, या ये सब सामान दोस्तों बिल्कुल कंप्लीट, पानी वानी मार दिया। ठीक है ना, बिल्कुल टांच हो गया। तो दोस्तों रात भी काफी हो गई, फटाफट से हम लोग बंद कर देंगे अभी। ठीक है ना। इधर बिल्कुल कंप्लीट हो गया।